एक्यूप्रेशर चिकित्सा विज्ञान, प्रमोद सिन्हा एक्यूप्रेशर एक्सपर्ट। नमस्ते दोस्तों, आज हम एक पॉइंट एनर्जी पॉइंट की चर्चा करेंगे जिसके द्वारा आप कफ के फॉर्मेशन को रोक सकते हैं और बने हुए कफ को आप बाहर निकाल सकते हैं। वह है स्टमक 40, जो कि यहाँ दिखाया गया है। मिडिल फिंगर पर ये बीच के जो सेगमेंट है इस पर दिखाया गया है और ये यांग साइड है। कफ जो होता है वो हमारे गले और हमारे लंग्स के एयरवेज को क्लियर करता है। जितने भी इरिटेंट्स होते हैं सभी इरिटेंट्स को बाहर निकालता है। धन्यवाद।